मट्टो की रिक्शा आ गई है भाई। चलो भाई चलो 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 चलो। बस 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 वहाँ चलना है मॉल टाउन में। लो भाई मट्टो की फेवरेट आ गई रिक्शा, इसको आता है मज़ा। कल ब्लू कलर की थी, आज रेड है। और आज इसका एक सेकंड इंजेक्शन लग रहा है, इसको ना खांसी हो रखी है थोड़ी सी। अभी इधर जाएगी, कभी इधर आएगी, कभी ऐसे देखेगी। ये देखो अब इधर से देखेगी। पूरा मज़ा आता है इसको रिक्शा में, वरना लाने को इसको मैं बाइक पे या गाड़ी में भी ला सकता हूँ। चलो कोई नहीं, मिलते हैं। ये देखो भाई इसको सबर नहीं आ रहा, ऊपर चढ़ चढ़ के देख रही है। मट्टो अभी ये इधर से इस साइड जाएगी। ये देखो झूल ले इसको पूरे। अब मट्टो को इंजेक्शन लगेगा, है मट्टो? इंजेक्शन लगेगा हैं? हॉस्पिटल में आके क्या? ये देखो भाई मट्टो का हॉस्पिटल। लो भाई मट्टो का इंजेक्शन हो गया पूरा। अब चल रहे हैं घर। ये यहाँ लगा है जो गिल्ला हो रहा है। चलो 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 चलो। इधर नहीं, उधर पीछे पीछे पीछे, यहाँ पे चल। ये रही, चढ़ जा चढ़ जा। अरे ये रही अपनी ये वाली, ये हाँ ये भूल गई, इसी से आई थी। चलो भाई चलो भाई चलो। अब बैठ जा, इंजेक्शन लगा हुआ आराम से, बैठ जा। देखो भाई मट्टो है फुल एक्साइटेड। घर आ गया मट्टो। ए मट्टो आगे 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 थोड़ा। बस अंदर हो जा।